जब भी ये सावन आता है, समा को ही नहीं अंतर मन को भी भीगा भीगा सा कर जाता है। ये त्योहार ही ऐसे होते हैं इन दिनों में। राखी, तीज, सब जैसे हमारे अंतर मन की गहराइयों में बसे हुए त्योहार हैं। भारतीय त्योहारों में, संस्कारों में एक उत्सव है कोथली का। कोथली पीहर की याद है, पीहर की सौगात है। बेटी कितनी भी बड़ी हो जाए, लेकिन कोथली पर उसका अधिकार है। इन्हीं भावों से लबरेज यह मेरी एक छोटी सी रचना। हक उसका भी बनता है, यानी बेटी का हक। हक उसका भी बनता है, बेशक वो करती है इनकार। हक उसका भी बनता है, बेशक वो करती है इनकार। दौलत और जागीर नहीं, पर कोथली पर तो हो अधिकार। पर कोथली पर तो हो अधिकार। एक ही अंगने में खेल कूद कर बड़े होते हैं बहन भाई। जाने कितने ही अनुभव एहसासों से करते हैं वे प्रेम सगाई। गुड़ियों से खेलने वाली लाडो जाने कब बड़ी हो जाती है। माँ बाबुल के हिवड़े में लगाकर स्नेह पौध वो चुपके से विदा हो जाती है। माँ का जाया भी एक कोने में होले से नीर बहाता है। ले जाते हैं पालकी बहना की जब चार कहार, वह भीतर से दरकसा जाता है। समय संग सब हो जाता है सामान्य, अक्सर जिक्र लाडो का कर जाता है खुशगवार। कोठी और जागीर नहीं, पर कोथली पर तो हो उसका अधिकार। ये कोथली कोई ऐसी बात नहीं है कि बेटियां किसी चीज़ की कमी में होती हैं और वह दौलत या किसी खाने पीने की वस्तु की लालसा करती हैं। नहीं, कोथली क्या है? कोथली बहुत सिंबॉलिक है। कोथली सिर्फ कोथली नहीं, एक परवाह है। कोथली अपनत्व की हांडी में स्नेह का साग है। कोथली अनुराग के मंडप में लगाव का अनुष्ठान है। अपनत्व का राग है, प्रेम का सुंदर साज है। गर्माहट है रिश्तों की, लगाव है उस अंगने का जिसे छोड़ लाडो बसाती है एक नया बसेरा। एक खास एहसास है कि समझना ना पराई है बिटिया, यह घर है आज भी तेरा। एक मोहर है प्रेम संबंधों पर जो रिश्तों को फिर से ताजा कर जाती है। सावन के इस महीने में मयूरों की पीहू पीहू पर मायके की कुछ ज्यादा ही याद आती है। एक जुड़ाव है कोथली, मीठा सा भाव है कोथली। बोझ न समझना कभी इसे, है यह तो एक अनमोल सा उपहार। अच्छे भाव से भेज कोथली, पोषित करते हैं हम अपने पुराने संस्कार। भाई जब लाता है कोथली, होता है खत्म बहन का इंतजार। एक संदेशा है हर कोथली में, प्रेम ही इस रिश्ते का आधार। हक उसका भी बनता है, बेशक वो करती हो इनकार। माँ जाया जब लाता है कोथली, बहन खुशी से नीर बहाती है। जाने कितनी बचपन की बातें उसके जहन पर दस्तक दे जाती हैं। वो चुपके से बैग लगाती है और पीहर लौट कर आती है। मिल अपनी पुरानी सखियों से, जाने क्या क्या फिर वो बतियाती है। आती है उसी अंगने में वो पल चुराने, आती है उस अंगने में वो पल चुराने जो उसने वहां पर बिताए थे। ढूंढती हैं उसकी खोजी अखियां उन एहसासों को जब माँ बाबुल के सिर पर प्यारे से साए थे। तलाशती है अलमारियों में वो माँ बाबुल की कोई पुरानी सी तस्वीर, कोई झीना आंचल माँ का, कोई उसकी बुनी स्वेटर जिसे पहनाकर माँ कहती थी मेरी रानी। बेशक अब उसे कुछ न मिले पुराना, परिवर्तन को हौले से कर लेती है स्वीकार। दौलत और जागीर नहीं, कोथली पर तो है उसका भी अधिकार। बहन बेटियों का जिस चौखट पर होता है सत्कार, होता है वहां वास प्रभु का प्रेम भरा प्यारा संसार।
अपनी सभ्यता, संस्कृति, परंपरा, रीति रिवाज, इनसे ही आनंदित होता है जीवन का साज। बोझ नहीं अधिकार है कोथली, सहज भाव से सब कर लेना स्वीकार। हक उसका भी बनता है, बेशक वो करती हो इनकार। नए रिश्तों के नए भंवर में बहना तो उलझ सी जाती है, पर जब भी मिलती है पीहर वालों से, एक सुकून सा दिल में दे जाती है। उसके तो आने की हो सकता है हो कोई मजबूरी, पर माँ जाए क्यों क्या सोचकर बढ़ा लेते हैं एक अजब सी दूरी। बेशक लब कुछ ना कहते हों, पर वो करती रहती है इंतजार। दौलत और जागीर नहीं, पर कोथली पर तो बनता है उसका अधिकार। हर भाई ले कोथली संग में, बहना के घर जरूर ही जाए। धन्य हो जाता है जीवन गर बहन के मुख पर माँ जाए के कारण मुस्कान आ जाए। हंसी मुस्कान की मीठी उड़ान की होती है हर बहना हकदार। वो जब भी पीहर आती है माँ करती है उसका इंतजार। हक उसका भी बनता है, बेशक वो करती हो इनकार। कोठी और जागीर नहीं, पर कोथली पर तो हो उसका अधिकार। पर कोथली पर तो हो उसका अधिकार। विषय बहुत छोटा है, मार्मिक है, दिल को छूने वाला है और तर्क संगत तो है ही, भावपूर्ण भी है। तो इसे अगर हम अपनाएं तो इससे अपनाने में देरी कैसी। धन्यवाद।